अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है आपका? आपके पास क्या क्या वैरायटी है? इनके पास जिंगर बर्गर है, जिंगर शवारमे है, जिंगर पराठा रोल है, उसके बाद जिंगर पराठा रोल है, चिकन पराठा है, चिकन पराठा है, सादा बर्गर है, अंडे वाला बर्गर है, शॉर्मा है, जिंगर शॉर्मा है, पराठा रोल, पराठा जिंगर फ्राइज भी है। फ्राइज भी है, फ्राइज भी अवेलेबल हो गए। आहिस्ता आहिस्ता प्राइस आते हैं? फ्राइज ये बच्चा आ गया जल्दी जल्दी। इसमें क्या है? ये बर्गर मेरा ही बात है। ये आपका बन रहा है? ये जय जोलियां से तो नहीं है? जय रिव्यू लो ना। भैया आप बताएं कैसा इनका टेस्ट है? इनका टेस्ट बिल्कुल